जी सर, टीम हमारी ऑपरेशन के लिए तैयार है। सार 1 सीन टेक सेफ्टी कोच। सार 1 तैयार हो। सार 2 तैयार हो। सार 3 तैयार हो। सार 1 आप ऑपरेशन स्टार्ट करें। एक साथ में चल जाने का कैमरा वाला कौन जाएगा जैसे कम लाइट में भी आ जाए। आप सीन टेक सेफ्टी कोन लेकर इंसिडेंट साइट पर